Yes. So in quantum mechanical model, I am repeating again, the total energy of electron in any main shells can be divided into certain subshells, and every subshell ka energy can be further divided into orbitals. Is bache ye likha hai tum log ne ek baar is type ka rough sa draw kiya hai tum logon ne? Yes, sir. Yes, sir. जो भी होमवर्क मिलेगा वो तुम्हारे ग्रुप में भी भेजा जाएगा ना, एकदम इशू नहीं है. सो इन क्वांटम मैकेनिकल मॉडल है ना, एक बार जल्दी से लिखो फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं ना. तो यहां इलेक्ट्रॉन किसी एक ऑर्बिटल में है, ऑर्बिटल में भी प्रेजेंट इन सर्टेन सबशेल. यस, यू कैन से एवरी सबशेल कैन कंसिस्ट फ्यू ऑर्बिटल्स, एवरी मेन शेल कंसिस्ट फ्यू सबशेल्स. आज के लेक्चर में ही आइडिया लग जाएगा, वी हैव हाउ मेनी सब शेल्स, हाउ मेनी मेन शेल्स. यस बच्चे, इतना लिखा है तुम लोगों ने? यस सर. यस सर. यस सर. सो नेक्स्ट थिंग इज रिलेटेड टू दिस इज, लेट्स से क्वांटम नंबर. Quantum numbers. So you can say it is set of four interrelated. It is set of four interrelated numbers through which all properties, through which all properties of electron, for example, let's say its energy, for example, let's say the energy comma location comma angular momentum, so it is the set of four interrelated numbers through which all properties of electron, for example energy comma location comma angular momentum etc. inside an atom can be predicted. So you can say quantum numbers is a set of four number जिससे मुझे ये आइडिया समझ में आ जाता है कि इलेक्ट्रॉन का एनर्जी कितना होगा ऑन एन एवरेज, उसका पोजीशन कितना होगा, क्या एंगुलर मोमेंटम है, क्या ओरिएंटेशन है, एंड मैनी मोर प्रॉपर्टीज जब इलेक्ट्रॉन एटम के अंदर है. लेट्स से फर्दर यू कैन से फर्स्ट क्वांटम नंबर इज, इट इज प्रिंसिपल, है ना, जो स्कूल में प्रिंसिपल होता है, पी ए एल, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर. इट इज प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, और यू कैन से इट इज प्राइमरी क्वांटम नंबर. इट्स सिंबल इज स्मॉल एन. सो यू कैन अंडरस्टैंड इट इज समथिंग वेरी सिमिलर टू नंबर ऑफ ऑर्बिट ऑफ बोर मॉडल, है ना. इट इज समथिंग वेरी सिमिलर टू नंबर ऑफ ऑर्बिट ऑफ बोर्स मॉडल.
So the first point related to this, let's say, principal quantum number is it represents main energy shell. Main energy shell of electron. Shell of electron inside atom. So it represents main energy shell of electron inside atom. And here, N can be equal to 1, 2, 3, 4, and so on up to infinity. N equal to 1 के लिए, N equal to 1 के लिए, it is K shell. N equal to 2 के लिए, it is simply L shell. N equal to 3 के लिए, it is, let's say, M shell. N equal to 4 के लिए, it is typically N shell. And so on. K, L, M, N. ये तो याद रखना है तुम लोगों को. So principal quantum number से मुझे idea समझ में आता है कि ये कौन से main shell में है, है ना? So correspond to N equal to 1, it is K main shell. N equal to 2 के लिए, it is L main shell, N main shell, and so on. Second point related to principal quantum number, more or less जो तुमने कहीं पढ़ा है, the maximum number of electrons accommodated by given main shell. It is equal to 2n square. I hope ये सब बच्चों ने during 8th, 9th और 10th कहीं ना कहीं पढ़ा है, है ना? Yes, sir. Yes. Such that, for example, if we have K shell, जहाँ n का value 1 है, do you think it can accommodate maximum 2 electron? L shell, जहाँ n का value, let's say 2 है. Here, let's say n. N ka value is found to be 2. Maximum, it can accommodate 8 electron. It is M shell, jahan n ka value 3 hai. Maximum, it can accommodate 18 electron, and so on. अबाउट प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, ये दो पॉइंट समझे हैं तुम लोगों ने? यस. सो इट इज अबाउट प्रिंसिपल क्वांटम नंबर. इट रिप्रेजेंट मेन एनर्जी शेल ऑफ इलेक्ट्रॉन. सो करस्पोंड टू एन इक्वल टू 1, 2, 3 एंड सो ऑन. एन इक्वल टू 1 के लिए इट इज K शेल, L शेल, M शेल, N शेल. Second point is maximum number of electron accommodated by given main shell equal to 2n square, where n is, small n is principal quantum number. Vinith, who gave this model? So finally, it is a study of many scientists collectively, but finally summarize karne ke liye, it is Erwin Schrödinger is one of the scientists. We'll see in detail. एक श्रोडिंगर साइंटिस्ट था ना, जर्मन साइंटिस्ट एरविन श्रोडिंगर. पढ़ेंगे कुछ ऐसा, डिटेल में आएगा, है ना? सी, नेक्स्ट पार्ट इज एज एन इंक्रीजेज यस. लिखित, बड़ा थोड़ा कंट्रोल रखो अपने आप पे.
Likhit. So as n increases, the average distance मेरा वॉइस अभी भी लैग हो रहा है लो एंड पे सो एज एन इंक्रीजेज द एवरेज एवरेज डिस्टेंस ऑफ इलेक्ट्रॉन फ्रॉम न्यूक्लियस as n increases average distance of electron from nucleus yes it will increase or decrease increases so you can say as per k shell ke electrons are concerned they will be relatively more closer to nucleus in comparison to l shell ke electrons and l shell ke electrons are relatively more closer to m shell ke electrons hai na so as n principal quantum number increases the average distance of electron from nucleus will increase similarly next point is you can say as n increases as n increases average energy of electron in given main shell अच्छा ये increase होगा कि decrease होगा increase sir decrease होगा increase energy increase होता जाएगा जैसे जैसे electron nucleus से दूर जाता जाएगा है ना so as distance of electron from nucleus increases its average energy should also increase Further, you can say with the help of let's say principal quantum number. Yes, Saman Agrawal, हम लोग यहाँ भी बेटा वो माइनस भी होता है साइन है ना माइनस 13.6 भी तो होता था तो जैसे जैसे एन बढ़ता था एनर्जी कम नेगेटिव होता जाता था मीन्स बढ़ेगा with the help of let's say principal quantum number with the help of principal quantum number you can simply say main lines of atomic spectrum main lines of atomic spectrum can be explained For example, for hydrogen spectrum, 1 upon lambda should be nothing but Rydberg constant, 1 upon N1 square minus 1 upon N2 square. Now here, can you suggest me N1 and N2 ka value kya ho jayega? N1 और N2 का meaning kya hota? प्रिंसिपल क्वांटम नंबर कॉरेस्पॉन्ड टू कंसर्न्ड मेन शेल्स है ना वेयर यू कैन से N1 एंड N2 आर प्रिंसिपल क्वांटम नंबर फॉर लेट्स से different main cells where n1 and n2 are principal quantum number for different main cells
You can just note down one more points related to this principal quantum number. Next one, as n increases, the size of its orbital, increases as n increases, the size of its orbital will increase. So, इसका significance हम लोग समझेंगे, है ना? एक बार लिखना वहाँ. Do you think every main shell consists few subshell and every few subshell consists orbital, है ना? Yes. एन का वैल्यू बढ़ता, साइज ऑफ इट्स ऑर्बिटल बढ़ेगा. हम लोग कुछ कुछ पहले पॉइंट्स लिख लेते हैं एंड देन विल डिस्कस. बच्चे प्रिंसिपल क्वांटम नंबर्स रिलेटेड ये ए से लेकर एफ तक पॉइंट्स लिखा है तुम लोगों ने? यस सर. यस सर. सब बच्चों ने लिख लिया है? एक मिनट रुको सर. लिख लिया सर. अच्छा यहाँ भी वो सब लाइमन सीरीज, बाल्मर सीरीज सब आएगा, है ना? फॉर एग्जांपल इफ इलेक्ट्रॉन जंप फ्रॉम N shell to K shell. If electron jump from N shell to K shell, ये Lyman series है, Balmer series है, Paschen series होगा? Lyman. First line और second line? First. Lyman. Third line होगा? Third line. के के बाद एल था, एल के बाद एम था और एम के बाद एन है ना ये. सो इट इज समथिंग वेरी सिमिलर टू फोर्थ ऑर्बिट से फर्स्ट ऑर्बिट, है ना? सो इट विल बी थर्ड लाइन ऑफ लाइमन सीरीज. नाउ जैसा ये प्रिंसिपल क्वांटम नंबर था सेकंड, सेकंड क्वांटम नंबर आइदर यू कैन से इट इज angular or it is, let's say, azimuthal quantum number. इसका जो symbol है it is small l. And now you can say it is found to be most conceptual quantum number. Angular or azimuthal quantum number. So first point related to this is it represent or you can say it decide. It represent or let's say it decide the number of cells. It represent or decide the number of subshells in given main shell. It represent or decide the number of subshell in given main shell such that in any main shell the value of L is 0, 1, 2 up
टू एन माइनस वन. इन एनी मेन शेल एंगुलर क्वांटम नंबर के जो वैल्यूज हो सकते थे, इट मे स्टार्टेड फ्रॉम जीरो, देन वन टू एंड अप टू यू कैन से इट इज एन माइनस वन. यहां कॉरेस्पॉन्डिंग सिंबल्स भी हैं, एल इक्वल टू जीरो, एल इक्वल टू वन, एल इक्वल टू टू, एल इक्वल टू थ्री एंड सो ऑन. कॉरेस्पॉन्ड टू एल इक्वल टू जीरो, इट इज रिप्रेजेंटेड एज सब एस सब शेल, इट इज पी सब शेल, इट इज डी सब शेल, it is f subshell. Sir, S, I have a doubt. P, df. Yes, Boluda. Sir, it represents or decide the number mein n minus 1 kyun hai last mein? Beta, main fir se bol raha hu, abhi ye n minus 1 hi kyun hai? Wo to yaar hum logo ko na quantum, matlab quantum means Schrodinger jab equation hum log padhenge thoda bahut tab bhi dekhenge. Beta, abhi kuch cheeze yaad rakhni ki matlab जो मेरा मेन शेल का नंबर है उतने ही मेरे पास सब शेल्स होते हैं हर एक मेन शेल में. जैसा फर्स्ट मेन शेल में एक ही सब शेल है, सेकंड मेन शेल में वी हैव टू सब शेल, थर्ड मेन शेल में वी हैव थ्री सब शेल्स. हाँ, हम लोग ऐसे क्वेश्चंस जरूर करेंगे कि इन ए हाइपोथेटिकल मॉडल इफ एल का वैल्यू कैन गो अप टू लेट्स से एन प्लस वन, एन प्लस टू, देन कैलकुलेटर. बट इन क्वांटम मैकेनिकल मॉडल अभी के लिए याद रखना है कि एल का वैल्यू कैन बी जीरो, वन, टू, अप टू एन माइनस वन. है ना, क्यों होता है थोड़ा बहुत हम लोग पढ़ेंगे जब इसका मैथमेटिकल मॉडल देखेंगे, है ना. बट अभी के लिए लिखना बेटा वो सर. पर एल इज इक्वल टू फोर तो जी सब शेल होता है, मतलब वो उसमें लिखते नहीं हम लोग यार. बेटा एल इक्वल टू फोर देर इज नो फिक्स कन्वेंशन. तो अगर L equal to 4 के लिए वहां क्वेश्चन में मेंशन होगा कि लेट्स से L equal to 4 के लिए इट इज G सब शेल, है ना. SPDF तो फिक्स है ना. बट F के बाद G बोलेंगे या क्या बोलेंगे वो तू अपने हिसाब से डिफाइन कर सकता है क्वेश्चन में. जैसे मैं ऐसा ही बोल सकता हूँ लेट्स से L equal to 4 के लिए इट इज H सब शेल सपोज, है ना. इट इज जस्ट देयर द जस्ट द सिंबल्स, देयर इज नो लॉजिक बिहाइंड द सिंबल्स. ओके, बच्चे ये इतना लिखा है तुम लोगों ने? यस सर. अच्छा, ये दिखने में जितना आसान तुम लोगों को लग रहा है क्वांटम नंबर, इसके बेस पे क्वेश्चंस उतने आसान से नहीं बनने वाले हैं ना. जब लोग देखेंगे क्वांटम नंबर्स के बेस पे ही मैं तुम लोग को तीन असाइनमेंट दूंगा, है ना. जैसे अभी तक मैं सेवन तक दे चुका हूँ ना, सेवन तक असाइनमेंट मिला है तुम लोग को, असाइनमेंट वन टू थ्री अप टू सेवन. यस सर. यस सर. Yes, तो नेक्स्ट तीन असाइनमेंट सिर्फ क्वांटम नंबर्स पे है. नेक्स्ट वन लेट्स से बी पार्ट, या बिफोर बी पार्ट यू कैन जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड कि लेट्स से सपोज इफ इट इज के शेल, लेट्स से इट इज एल शेल, यू कैन से इट इज एम शेल, and you can say it is n shell. As per k shell is concerned, its principal quantum number is 1, its principal quantum number is 2, it is 3, and it is 4 as a quantum number. Correspond to n equal to 1, l. L ka bas ek hi value possible hai, 0. Iske liye l ke mere paas do values possible hai. L can be 0 and L can be 1. अच्छा, इसके लिए मेरे पास L के तीन different values possible हैं. L can be 0, L can be 1, L can be 2. और इसके लिए मेरे पास let's say L के चार values possible हैं. L can be 0, L can be 1, L can be 2, L can be 3.
Yes, in any main shell, the maximum value of L can be up to N minus 1. Now, this subshell is represented as 1S. Same, this subshell may be represented as 2S, and this is represented by 2P. The meaning of 2S is second main shell and correspond to L equal to 0 subshell. Aisa hi ye ho jata 3S, it will be 3P and it is 3D. It will be 4S, it is 4P, it is 4D and it is 4F. So in fourth main shell, four subshells are there. In third main shell, three subshells are there. In second main shell, two subshells are there. And in first main shell, only one subshell is there. So can we say अगर मेरे पास subshells ऐसे हैं, let's say subshell 1p, 2d, 3f. वैसे ये subshell exist करेंगे 1p, 2d, 3f. No sir. So these subshells do not exist. Since we know maximum value of L in any main shell can go up to N minus 1. So second main shell consists two subshell named as 2S and 2P. Third main shell consists three subshell named as 3S, 3P and 3D. Fourth main shell consists 4S, 4P. 4D and 4F. So do you think fifth main shell mein kaun kaun sa aa jata n equal to 5 ke liye? शायद 5s आता, 5p, 5d, 5f, और नेक्स्ट को इफ आई कैन डिफाइन g, सो इट कैन बी 5g आल्सो. यस बच्चे क्लियर है ये? यस सर. लिखा भी है तुम लोगों ने, सब बच्चों ने ऐसा? Yes, sir. Yes. ये तो फर्स्ट पॉइंट था एंगुलर क्वांटम नंबर के लिए. द सेकंड पॉइंट रिलेटेड टू एंगुलर क्वांटम नंबर इज यू कैन से एंगुलर मोमेंटम. द एंगुलर मोमेंटम ऑफ इलेक्ट्रॉन इन गिवन सबशेल you can say is independent of principal quantum number and depends only on, you can say, angular quantum number. So yeah, jo angular momentum hai electron ka in given subshell is independent of principal quantum number and depends only on angular quantum number. Such that
द मैग्नीट्यूड ऑफ एंगुलर मोमेंटम. बच्चे बोर्स मॉडल में ये किसके इक्वल होता था? बोर्स मॉडल में बोर्स मॉडल की कहानी थी. इन क्वांटम मैकेनिकल मॉडल इट इज इक्वल टू रूट ऑफ एल इन टू एल प्लस वन टाइम्स ऑफ एच अपॉन टू पाई, जिसको मैं शायद ऐसा भी लिख सकता था, इट इज रूट ऑफ एल इन टू एल प्लस वन एंड हैश, है ना, वेयर दिस हैश इज नथिंग बट एच डिवाइड बाई टू पाई. फॉर एग्जाम्पल फोर यू कैन से 1s, 2s, 3s. लेट्स से इन सबके सब सब शेल्स के लिए एंगुलर मोमेंटम का वैल्यू कितना होगा? एंगुलर मोमेंटम का वैल्यू कितना होगा इन सब सब शेल्स के लिए? h by root 2 pi. बेटा यहाँ l का वैल्यू जीरो है. So if you put L का value zero here, it comes out to be angular momentum as zero. Zero. Similarly, you can say 4 2p, 3p, 4p subshells, जहां L का value one है, here angular momentum comes out to be. मैं L का वैल्यू यहाँ वन पुट कर दूं तो ये बन जाता टू टाइम्स ऑफ h डिवाइड बाई टू पाई. एंड सिमिलरली यू कैन से फॉर 3d 4d सबशेल्स, जहां L का वैल्यू जहां टू है, हेयर मैग्नीट्यूड ऑफ एंगुलर मोमेंटम should be equal to, do you think, root of 6 h divided by 2 pi? Root 6 times of h divided by 2 pi aa jata hai. Bada hal fil tum log ko ye formula yaad rakhna hai. Yes sir. So angular momentum of electron in any subshell is independent of principal quantum number and depends only on angular quantum number. Here magnitude of angular quantum number is root of L into L plus 1 h upon 2 pi. H upon 2 pi may be written as, let's say, hash h bar, let's say. And 1s ke liye, 2s ke liye, ya 3s ke liye angular momentum has zero magnitude. 2p, 3p, 4p के लिए it is root 2 times of h upon 2 pi. 3d, 4d इन सब के लिए angular momentum is root 6 times of h upon 2 pi. Yes, बच्चे इतना लिखा है तुम लोगों ने? Yes sir. Yes sir. सब बच्चों ने समझा भी है ये सब ऐसा? इसको apply कर लोगे direct formula? Yes sir. Yes, good. Now next one, C part, energy of subshell in, you can say, hydrogen atom. Energy of subshell in hydrogen atom or any, you can, सिंगल इलेक्ट्रॉन कैटायन. सर आप 8 सेकंड पीछे. और यू कैन से थैंक यू सर. सो एनर्जी ऑफ सबशेल इन हाइड्रोजन एटम और एनी सिंगल इलेक्ट्रॉन कैटायन. Any single electron cation depends only on, you can say, principal quantum number. Principal quantum number n.
but in the case of multi-electron atom, but in the case of multi-electron atom, energy of any subshell is directly proportional to, you can say, n plus l value. But in the case of multi-electron atom, energy of any subshell is directly proportional to n plus l value. More important thing is, if let's say two subshell having, let's say, same value of n plus l, having same value of n plus l, तब क्या करेंगे? किसी बच्चे ने पहले भी पढ़ा रहेगा ये सब. If two subshells having same n plus l value, then sir उसका n देखते हैं. Yes, so you can say then whichever has higher value of, whichever has higher value of n, principal quantum number, will has higher energy. Then whichever has higher value of n will have higher energy. मैं समझाता हूं उसका मीनिंग क्या है और कुछ ग्राफ भी बनाएंगे इसके बेस पर. बट एनर्जी ऑफ सबशेल इन हाइड्रोजन एटम और एनी सिंगल इलेक्ट्रॉन कैटायन डिपेंड्स ओनली ऑन प्रिंसिपल क्वांटम नंबर. बट इन द केस ऑफ मल्टी इलेक्ट्रॉन एटम, एनर्जी ऑफ एनी सबशेल is directly proportional to n plus l value. If two subshells having same value of n plus l, then whichever has higher value of n will has higher energy. Now, for example, in, let's say, multi-electron atom. For example, in multi-electron atom, एक मेरे पास, let's say, subshell है 3s, एक subshell है, let's say, मेरे पास यहाँ 3p, एक है 3d, एक है 4s, और एक है 4p. Suppose in a multi-electron atom, if we have these many subshells and if we have to check their energy, the order of their energy, you can check their n plus l value. You can check their n plus l value. Do you think 3s mein it is 3 plus 0 which is equal to 3? Yes. 3s mein 3 is principal quantum number, and for S subshell, it is L equal to 0. 3P ke liye, it is 3 plus 1 equal to 4. Ye ho jata 3 plus 2 equal to 5. Ye ho jata 4 plus 0 equal to 4. Ye ho jata 4 plus 1 equal to 5. Ye ho jata 4 plus 1 equal to 5. Now here, can you suggest me out of the five subshells, which consists minimum energy? First. Yes. 3s. 3s. So if you see the order of the energy. The order of the energy is 3s. Yes, 3s ke baad? 3p. 3p. 3s ke baad, it is 3p. 3p ke baad? 4s. 4s,
then 4s के बाद 3d के बाद 4p आ रहा इस तक किसी बच्चों को इसमें कुछ डाउट है नो सर नहीं इट इज एनर्जी ऑफ सबशेल नो सर इन द केस ऑफ मल्टी इलेक्ट्रॉन एटम है ना सर वो येलो में क्या लिखा है बट n प्लस l वैल्यू भाई उसका हम लोगों ने n प्लस l वैल्यू कैलकुलेट कर लिया है लेट्स से ऐसा ही इसको तुम लोग अरेंज कर सकते थे फॉर एग्जांपल इफ इट इज लेट्स से सपोज इट इज 6s इट इज 6p इट इज 4f इट इज 5d इट इज 7s Yes, you have to arrange them in increasing order of their energy. In multi-electron atom, you have to arrange 6s, 6p, 4f, 5d, and let's say 7s in increasing order of their energy. मैं 7 थोड़ा और अच्छा बना देता हूँ यार. So it is 7s. यहाँ भी हम लोग n plus हम लोग यहाँ भी n plus l value calculate कर लेंगे. सब first वाले case के लिए n plus l कितना आ जाएगा? 6 plus 0 equal to 7. ये 6 plus 0 कितना होता है? 6 plus 1 equal to 7. यहाँ 4 plus 3 equal to 7. यहाँ 5 plus 2 equal to 7. और यहाँ 7 plus 0 equal to 7. So if you see the order, energy का order, इसका answer क्या आ जाता? Obviously 6s consists minimum energy. 6x के बाद you can simply say it is 4f 5d let's say 4d 6d is 5d and it is 6d 7s I hope ऐसा increasing या decreasing order of energy में लिख भी लोगे शायद है ना जैसे बच्चे ये सेकंड फैक्टर समझ में आ रहा है एंगुलर क्वांटम नंबर यस हां सर गुड सो हैव यू नोट डाउन दिस मच ऑर्डर ऑफ एनर्जी यस सर वेरी गुड नाउ इफ यू सी सर्टेन ग्राफ रिलेटेड टू दिस इज यू कैन सिंपली से लेट्स से 4 हाइड्रोजन एटम और लेट्स से मैं यहां ग्राफ बना सकता था 4 मल्टी इलेक्ट्रॉन On atom. So, एक मेरे पास लेट्स से हाइड्रोजन एटम है और एक लेट्स से मेरे पास मल्टी इलेक्ट्रॉन एटम है सो इन द केस ऑफ हाइड्रोजन एटम ऑन दिस एक्सिस यू कैन सिंपली अज्यूम इट इज एनर्जी ऑन दिस एक्सिस एंड इन द केस ऑफ मल्टी इलेक्ट्रॉन एटम आल्सो यू कैन सिंपली अज्यूम इट इज एनर्जी ऑन दिस एक्सिस इन द केस ऑफ हाइड्रोजन एटम You can say 1s consists minimum energy and then 2s and 2p consists same energy. You can say 3s, 3p and 3d consists same energy. It will be 4s, 4p, let's say 4d. And 4f, they consist same energy. So here energy depends only on n. So इस वाले केस में energy is directly proportional to n only. But in the case of multi-electron atom, let's say on this axis it is energy,
this may be the energy of 1s. 2s has more energy than 1s, but 2p consists higher energy than 2s. Then 3s has more energy. 3p consists higher energy. And 3d consists higher energy. 4s ka energy lies between 3p and 3d, and you can say it is 4, and so on. So in this case, energy is proportional to n plus l value. Yes, कुछ doubts रहेगा तो बड़ा पूछना उसमें है ना? सर एक मिनट बनाने दो. हाँ, एक बार draw करो, कुछ doubts है तो पूछना है अभी सर. Meanwhile, कुछ doubts रहेगा तो पूछना है ना. Yes, Arnav, Ashwin, Atharva, आयुष, चिन्मय, बड़ा कुछ डाउट है तुम लोगों को? नो सर. नो सर. कनक, कृपा, नो सर. परीक्षित, प्रथना, कुछ डाउट? नो सर. नहीं मैम. नहीं सर. सर तुम मिलना बेटा किसी दिन, है ना? सर उर्वशी मैम के नोट्स पढ़ रहा था तो इसलिए ऐसा हो गया. अच्छा ठीक है बताता हूँ. सिद्धि बेटा ये सेकंड ऑर्बिट नहीं बोलना है एक तो. अब जा यहाँ सिद्धि मालीवाल, बेटा ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूँ. अभी ये ऑर्बिट नहीं है, है ना? ऑर्बिट इज द कॉन्सेप्ट ऑफ बोर्स मॉडल. इट इज मेन शेल, है ना? तो फर्स्ट मेन शेल कंसिस्ट ओनली वन सब शेल. सेकेंड मेन शेल कंसिस्ट ओनली टू सब शेल, विच इज 2s एंड 2p. थर्ड मेन शेल कंसिस्ट ओनली थ्री सब शेल, 3s, 3p एंड 3d. सिद्धि, आर यू गेटिंग द आइडिया? ओके बच्चे, ये जो थर्ड पॉइंट था रिलेटेड टू लेट्स से दिस एंगुलर क्वांटम नंबर, ये लिखा है तुम लोगों ने? यस सर. वत्सल बच्चा, ये हम लोग सीखेंगे कि कुछ एक स्क्रीनिंग इफेक्ट या शील्डिंग इफेक्ट एक टर्म आएगा जहां से हम लोग ये प्रूव भी कर लेंगे, कि हाइड्रोजन एटम के लिए 2s एंड 2p का एनर्जी सेम क्यों है और मल्टी इलेक्ट्रॉन के लिए 2s एंड 2p का एनर्जी डिफरेंट क्यों है. बट अभी के लिए वो लिखो कि भाई वो डिफरेंट होता है ना. पीरियोडिक प्रॉपर्टी में एक टर्म आएगा शील्डिंग इफेक्ट और स्क्रीनिंग इफेक्ट, है ना? वहां पढ़ेंगे भी हम लोग.
Vatsal, are you getting? देख ग्राफ ड्रॉ कर लिया तुम लोगों ने? यस सर. यस सर. वेरी गुड. नाउ फोर्थ पॉइंट रिलेटेड टू दिस एंगुलर क्वांटम नंबर ओनली. यू कैन से इट डिसाइड. इट डिसाइड शेप ऑफ its orbital. It decides the shape of its orbital. Size कौन determine कर रहा था? Principal quantum number. Principal quantum. Shape is decided by angular quantum number. सोचे लिखा तुम लोगों ने ये? यस सर. गुड. वेरी गुड. नाउ थर्ड थर्ड क्वांटम नंबर यू कैन से इट इज मैग्नेटिक. मैग्नेटिक क्वांटम नंबर इसका सिंबल मे बी एम और यू कैन से सिंबल इज एम एल. ये जो मैग्नेटिक क्वांटम नंबर है इसका सिंबल मैं सिर्फ एम बोल सकता था और इट कैन बी लेट्स से एम एंड सबस्क्रिप्ट में एल एम एल. नाउ फर्स्ट पॉइंट रिलेटेड टू दिस इज लेट्स से इट रिप्रेजेंट और डिसाइड number of orbitals in given subshell as ये जो m का value है it vary from minus l to plus l. it vary from let's say minus l to plus l. For example, suppose if we have n main shell, जहां principal quantum number let's say 4 था. Yes, इसमें कितने subshells हो सकते थे? 7. बट इसमें कितने subshell हो सकते थे? 4. एक subshell हो जाता l equal to 0 के लिए और इसका नाम था 4s. Yes. एक हो जाता एल इक्वल टू वन के लिए जिसका नाम था 4p सबशेल. एक हो जाता एल इक्वल टू टू के लिए इट इज 4d सबशेल. एंड एक हो जाता यहाँ एल इक्वल टू थ्री के लिए इट इज 4f सबशेल. कोरेस्पोंड टू एल इक्वल टू जीरो एम कैन हैव ओनली जीरो एज ए वैल्यू. यहाँ m के तीन वैल्यूज पॉसिबल हैं. m कैन बी माइनस वन, m कैन बी जीरो एंड m कैन बी प्लस वन. सेम यहाँ माइनस टू. यहाँ m के जो वैल्यूज पॉसिबल हैं माइनस टू माइनस वन जीरो. इट कैन बी प्लस वन इट कैन बी प्लस टू एंड इट कैन बी प्लस थ्री. Similarly, प्लस थ्री नहीं आएगा इसमें. इसमें प्लस थ्री नहीं आएगा तो हम लोगों ने कहीं काउंटिंग में गड़बड़ भी किया है. यस हाँ सर नहीं आएगा. माइनस टू से लेकर लेट्स से प्लस टू माइनस थ्री इट इज माइनस टू माइनस वन जीरो प्लस वन प्लस टू एंड लेट्स से प्लस थ्री. ये m m के डिफरेंट वैल्यूज हो सकते थे. सो कैन वी से s सबशेल कंसिस्ट हाउ मेनी ऑर्बिटल्स? s s सबशेल कंसिस्ट हाउ मेनी ऑर्बिटल?
ओनली वन है ना, कॉरेस्पॉन्ड टू एम इक्वल टू जीरो, यहाँ एक ही ऑर्बिटल है. पी पी के कॉरेस्पॉन्डिंग वी हैव हाउ मेनी ऑर्बिटल्स, थ्री कॉरेस्पॉन्ड टू थ्री डिफरेंट वैल्यूज ऑफ एम. ऑब्वियसली ऐसा ही 4d सबशेल कंसिस्ट 5 ऑर्बिटल्स, 4f कंसिस्ट लेट्स से 7 ऑर्बिटल्स, 4f कंसिस्ट 7 ऑर्बिटल्स. ओके, यू कैन जस्ट नोट डाउन वन मोर स्टेटमेंट रिलेटेड टू दिस पॉइंट ए ओनली, एज इट इज नंबर number of orbitals present in given subshell equal to, yes, किसी एक subshell में total we have how many orbitals present here? 12 plus 1. L का वैल्यू, यस, जब L का वैल्यू 0 था तो इट इज 1, L का वैल्यू जब 1 था तो ये 3 था, L का वैल्यू 2 के लिए 5 था और L का वैल्यू 3 के लिए 7 था. अच्छा, सिमिलरली यू कैन से नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स, number of orbitals present in given main shell, ये कितना है? Number of orbitals present in given main shell, yes, कितना बेटा है? Yes, n square. It should be n square. N square. For example, fourth main shell में we have 16 orbitals. 16. अच्छा, अगर ये थर्ड मेन शेल होता तो 3f एग्जिस्ट नहीं करता तो 9 ऑर्बिटल्स होते, और अगर ये सेकंड मेन शेल होता तो 2d एग्जिस्ट नहीं करता तब 4 ऑर्बिटल्स हो जाते. बच्चे, आर यू गेटिंग द पॉइंट? नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स प्रेजेंट इन गिवन सबशेल इज 2l प्लस 1, नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स प्रेजेंट इन मेन शेल इक्वल टू n स्क्वायर. सो सेकंड मेन शेल कंसिस्ट हाउ मेनी टोटल ऑर्बिटल्स? 4 है ना, एक 2s में और 3 2p में, है ना. नाउ इफ यू सी सेकंड पॉइंट रिलेटेड टू मैग्नेटिक क्वांटम नंबर इज, यू कैन से इट डिसाइड, लेट्स से इट इज ओरिएंटेशन, इट डिसाइड ओरिएंटेशन ऑफ ऑर्बिटल इन 3d स्पेस. It decide orientation of orbital in 3D space. As per size is concerned, it is determined by principal quantum number. As per shape is concerned, it is determined by, let's say, angular quantum number. Orientation of orbital in 3D space is determined by magnetic quantum number. Jaisa 2p subshell consists how many orbitals? 2p subshells consist how many orbitals? 3 orbitals. 3 orbital. So all these 3 orbital will have 3 different orientations in 3D space as they have different values of magnetic quantum number. Yes, are you getting the point? Yes, sir. Next point you can write as. So ye wala nahi samjha.
जैसा मैं एक समझाने की कोशिश करता हूँ, देखो ना, सपोज इस डायग्राम को अभी ड्रॉ नहीं करना है, सपोज ये एक्स एक्सिस है और ये सपोज मेरे पास वाई एक्सिस है, सपोज है ना, एक मेरे पास ऑर्बिटल ये है ना, सपोज एक मेरे पास ये ऑर्बिटल है, मैंने कुछ ऐसा ड्रॉ किया ब्लैक से, और एक मेरे पास सपोज ये ऑर्बिटल है जो मैंने रेड से ड्रॉ किया, सपोज एक मैंने रेड से ड्रॉ किया एक मैंने ब्लैक से ड्रॉ किया, डू यू थिंक दोनों का प्रिंसिपल क्वांटम नंबर शुड बी सेम, क्योंकि दोनों ऑर्बिटल का साइज सेम है, दोनों ऑर्बिटल का एंगुलर क्वांटम नंबर शुड बी सेम क्योंकि yes, दोनों का शेप सेम है, बट एक का ओरिएंटेशन अलोंग एक्स एक्सिस है और एक का ओरिएंटेशन अलोंग वाई एक्सिस है, सो डू यू थिंक दे हैव डिफरेंट ओरिएंटेशन? Yes, sir. If they yes, have sir. different orientation, they should have different values of magnetic quantum number. Yes, थोड़ा orientation का meaning समझ में आ रहा है? Yes, sir. तो next lecture में सारे shapes of orbital देखेंगे, तो वहाँ और detail में समझेंगे, है ना? But it is just to see कि meaning of orientation क्या है. C part, you can say in absence of external in absence of external electric and magnetic field, in absence of external electric and magnetic field, all orbitals of given subshell, all orbitals of given subshell consist consist same energy in absence of external electric and magnetic field, all orbitals of given subshell consist same energy and they also known as it is degenerate orbitals. For example, I am repeating again. अगर कोई 3D है, 3D subshell consists how many orbitals? Five orbitals. So all five orbital consist same energy. All five orbital consist same energy in absence of external electric and magnetic field. They known as degenerate orbital, but in the presence of external electromagnetic field, all these orbitals can have different energy. All these orbitals can have different energy. यार इससे हम लोग क्या explain कर सकते थे? ये बच्चे इस फिनोमिना से कि इन प्रेजेंस ऑफ एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड ऑल दीज ऑर्बिटल कंसिस्ट डिफरेंट एनर्जी, इससे क्या एक्सप्लेन हो सकता था? इट एक्सप्लेन कुछ लास्ट क्लास में लिखा था हम लोगों ने, कुछ याद है? इट एक्सप्लेन
Zeeman and Stark Zeeman effect. And Stark. Yeah. You can say it explain. Zeeman and Stark effect. So with the help of, let's say, you can say breaking of degeneracy of these orbitals in external electric and magnetic field, you can get more number of spectral lines in atomic spectrum. And this is how you can explain Zeeman and Stark effect. ये मैग्नेटिक क्वांटम नंबर भी लिखा है और उसके बारे में थोड़ा बहुत समझा है तुम लोगों ने? यस सर। यस सर। गुड, वेरी गुड। नेक्स्ट वन, द फोर्थ वन इज स्पिन, है ना? फोर्थ। यस वत्सल, ऑर्बिटल साइज बट हम लोग देख लेंगे अभी, शेप ऑफ ऑर्बिटल, साइज ऑफ ऑर्बिटल नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे अभी, बट साइज मीन्स वॉल्यूम, वॉल्यूम ऑफ द ऑर्बिटल। फोर्थ पार्ट इज स्पिन क्वांटम नंबर, स्पिन क्वांटम नंबर, इट्स सिंबल इज एस, पर्टिकुलरली इट इज एम एस प्रिसाइजली, है ना? स्पिन क्वांटम नंबर हम लोग उसको एस से भी रिप्रेजेंट कर सकते थे बट ज्यादा प्रिसाइजली इट इज एम एस। क्या रिप्रेजेंट करता है? Yes, किसी को कुछ कुछ आइडिया है कि ये क्या रिप्रेजेंट करता है? एम एस डायरेक्शन, डायरेक्शन एंटी क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज किसका? क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन का मोशन। यार अभी यहाँ इलेक्ट्रॉन पार्टिकल नेचर नहीं है, इलेक्ट्रॉन कंसिस्ट वेव नेचर। बेटा यहाँ अभी इलेक्ट्रॉन पार्टिकल नेचर नहीं है, इलेक्ट्रॉन कंसिस्ट हेयर वेव नेचर। नहीं, यहाँ इलेक्ट्रॉन का वेव नेचर है अभी, है ना? मैं लिखाता हूं उसमें, फिर तुम लोगों को कुछ पिक्चर भी मैं शेयर करता हूं, है ना? So in spin quantum number, you can say it it represent अभी के लिए तुम लोग कुछ ऐसा लिख सकते हो, ये first point है। हाँ, ये first point, it represent intrinsic angular momentum, it represent intrinsic angular momentum, or in better language you can say direction of, let's say, magnetic moment. It represent direction of magnetic moment, MOMENT. It represent intrinsic angular momentum or direction of magnetic moment. Now four quantum particle, सर वो क्या, इंटर इंट्रिंसिक, बेटा इंट्रिंसिक एंगुलर मोमेंटम, है ना?
हम लोग समझेंगे भाई इलेक्ट्रॉन के कॉरेस्पॉन्डिंग दो एंगुलर मोमेंटम होंगे, एक तो ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम है और एक स्पिन एंगुलर मोमेंटम है ना. तो दिस स्पिन एंगुलर मोमेंटम इज इंट्रिंसिक एंगुलर मोमेंटम. फर्दर यू कैन से फॉर क्वांटम पार्टिकल सच एज इलेक्ट्रॉन दिस स्पिन इज हाफ. फॉर क्वांटम पार्टिकल सच एज इलेक्ट्रॉन द स्पिन इज हाफ. ये स्पिन का मीनिंग क्या है, इसमें एक टर्म और लिखता हूं, इट डज नॉट हैव एनी क्लासिकल एनालॉग. यही होता है एनालॉग का स्पेलिंग. सर यही होता है. ओके, इट डज नॉट हैव एनी क्लासिकल एनालॉग. ये क्लासिकल एनालॉग का मतलब क्या है, क्वांटम में जो टर्म स्पिन है उसको न्यूटोनियन फिजिक्स में उसके जैसा कुछ नहीं है, है ना. क्वांटम में जो टर्म करने बोलो ना आवाज. आई एम रिपीटिंग अगेन, क्वांटम में जो टर्म स्पिन है उसके जैसा न्यूटोनियन फिजिक्स में कुछ नहीं है, है ना. सो इट डज नॉट हैव एनी क्लासिकल एनालॉग. क्लासिकल फिजिक्स इज न्यूटोनियन फिजिक्स, है ना. कुछ ऐसा पता है, क्लासिकल फिजिक्स और न्यूटोनियन फिजिक्स द सेम थिंग? यस सर. यस सर. मैं थोड़ा सा और समझाता हूँ कि तुम लोगों ने ये सब बुक्स पढ़ा है कि कभी ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ टाइम और समथिंग लाइक दैट? हां सर पढ़ा है. स्टीफन हॉकिंग. स्टीफन हॉकिंग. पता नहीं मतलब तुम लोग अभी पढ़ते होंगे नहीं पढ़ते होंगे. मेरे टाइम पे जब मैं 11th में था ना, ये बुक जस्ट आया था, है ना. और इस बुक ने एकदम क्रांति ला दी थी मेरे और मेरे दोस्तों के बीच में, है ना. मतलब ऐसा लगता है कि बस दुनिया हम लोगों ने जीत लिया है ना, बस सब समझ में आगे लाई है ना क्या है. तो उसमें एक स्पिन टर्म डिफाइन किया था उसने एक सिंपल लैंग्वेज में. क्या किसी ने बच्चे ने जो पढ़ा है वो स्पिन क्या डिफाइन किया है उसने वहां? सर याद नहीं आ रहा थोड़ा. ठीक है. मैं ये जो बोर्ड पे लिखा है वो सब लिखा है तुम लोगों ने, पहले बताओ मुझे. इट रिप्रेजेंट इंट्रिंसिक एंगुलर मोमेंटम और डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक मोमेंट फॉर क्वांटम पार्टिकल्स सच एज इलेक्ट्रॉन स्पिन इक्वल टू हाफ. सर इलेक्ट्रॉन तो वेव है, देन पॉजिटिव नेगेटिव दोनों आना चाहिए ना. बेटा ये स्पिन, अभी हम लोग स्पिन बोल रहे हैं, स्पिन हाफ है. एंड इफ यू सी स्पिन एंगुलर मोमेंटम या स्पिन क्वांटम नंबर, स्पिन क्वांटम नंबर टेक्निकली जो ms है इट इज इक्वल टू प्लस हाफ एंड लेट्स से इट इज इक्वल टू माइनस हाफ. तो बच्चे स्पिन हाफ है, स्पिन क्वांटम नंबर माइनस हाफ एज वेल एज प्लस हाफ. Okay. It does not have any classical analog. Spin quantum number ms ka jo value hai, it is plus half and its value is minus half. So, do you think sare ke sare quantum particles ka spin half hi rehta hoga kya? The sare ke sare quantum particles ka spin, do you think half rehta hoga? जैसे मैं एक इमेज तुम लोग के साथ शेयर करता हूँ, एज ए रेफरेंस उसको लिख सकते हो, बट आईआईटी या नीट के सिलेबस में वो सब चीजें नहीं है, है ना. मैं बस एक इंटरेस्ट के लिए, एक रेफरेंस के लिए कुछ शेयर कर रहा हूँ. ये बोर्ड वाला जो है वो लिखा है तुम लोगों ने? हाँ सर. सर एक मिनट. ओके, मैं एक इमेज तुम लोग के साथ शेयर कर रहा हूँ, उस पे से कुछ तुम लोग चाहो तो लिख भी सकते हो. उसको याद नहीं रखना है एज पर जेई सिलेबस इज कंसर्न या नीट सिलेबस इज कंसर्न.
देखो वहां से पढ़ो, कुछ कुछ तुम्हें समझ में जरूर आएगा, जो समझ में नहीं आएगा उसके टेंशन भी नहीं लेना. इट मस्ट बी नोटेड दैट द पिक्चर ऑफ इलेक्ट्रॉन एज ए टाइनी स्पिनिंग मैग्नेट ऑल्दो यूजफुल एंड कन्वीनियंट एज ए विजुअलाइजेशन टूल शुड नॉट बी टेकन लिटरली. इस स्टेटमेंट का मीनिंग क्या है? एक्चुअली वैसा लेने की जरूरत नहीं है, है ना? एक्चुअली वैसा है नहीं. ऑन ए फंडामेंटल लेवल सर, MUONS क्या है? न्यूट्रॉन्स के बाजू में लिखा है. फिर से बोलो. न्यूट्रॉन्स के बाजू में क्या लिखा है? मियोन्स. मियोन्स पार्टिकल्स होते हैं सर. ये तो प्रोटॉन के अंदर की चीज है ना, क्वार्क्स. हाँ सर, प्रोटॉन न्यूट्रॉन कैन फर्दर डिवाइडेड है ना. ग्रेविटॉन क्या होता है? द ग्रेविटॉन, इट इज रिसेंटली डिस्कवर्ड पार्टिकल. इट इज द पार्टिकल ऑफ ग्रेविटी. इट इज द पार्टिकल ऑफ ग्रेविटी. ओके सर. और फिर ये, अरे हिग्स बोसोन्स. ये हिग्स बोसोन तुम्हें नाम सुना होगा ना, मतलब दो तीन साल पहले पढ़ी उसमें था. हिग्स बोसोन इज द पार्टिकल जिससे गॉड बना है, या गॉड ने जिससे नेचर को बनाया है, सब कहानी होती थी उसकी, है ना. सर ऐसा था कि उससे मास मिलता है ऑब्जेक्ट को. क्या बच्चे फिर से बोलो. सर ऐसा कुछ थियरी था कि उससे मास मिलता है हिग्स बोसोन से. Yes, मतलब यूनिवर्स क्रिएट किया जा सकता है, मतलब ऐसा कोई कहानी थी, है ना. उससे मास मास मिल रहा था. यस yes. बड़ा थोड़ा सा एक मिनट ये समझना जरूरी है. देखो ये दो तीन टर्म तुम लोग को याद रखना है यहां से पर्पसली. क्या है ये? उसका कोई क्लासिकल काउंटर पार्ट नहीं है. एंड ये भी बहुत जरूरी है, ये मैग्नेट का घूमना, क्लॉकवाइज घूमना, एंटी क्लॉकवाइज घूमना 12th लेवल के समझने के लिए तो अच्छा है, बट ऐसा एक्चुअली में होता नहीं है ना. अच्छा, जैसा इलेक्ट्रॉन जैसे पार्टिकल्स के लिए अगर डू यू थिंक स्पिन का वैल्यू हाफ था, तो ये जो ms का वैल्यू है ये क्या आना चाहिए था? बिलोंग्स टू माइनस हाफ एंड प्लस हाफ. यस. अच्छा, नाउ सपोज इफ वी हैव ग्रेविटॉन एज ए पार्टिकल, कैन यू सजेस्ट मी ये ms का वैल्यू ग्रेविटॉन के लिए क्या क्या होता? माइनस टू, माइनस टू प्लस टू, माइनस टू माइनस वन, जीरो प्लस वन प्लस टू हो जाता है ना. Yes, sir. Yes, are you getting the thing? Yes, sir. Yes. तो मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ यार, हम लोग को बहुत ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, बट इतना जरूर समझना है कि भैया ये सिंपल क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन की बातें नहीं है ना. इन क्वांटम फिजिक्स स्पिन इज समथिंग डिफरेंट, है ना, जो हम लोग फिजिकल वर्ल्ड में इमेजिन नहीं कर सकते, है ना. मतलब हम लोग स्पिन का फील नहीं ले सकते हैं. यस यस जेनी बेटा, एमएस का इंटीग्रल वैल्यू नहीं होगा, है ना. जैसे ये इंटीग्रल वैल्यू थोड़ी है माइनस हाफ प्लस हाफ,
ये तो फ्रैक्शन है। हाँ ठीक है सर। तो लोग चाहो तो अगर और इंटरेस्ट बनेगा तो ऐसा कुछ और गूगल पर सर्च कर सकते हो ये सब चीजें। ठीक है हम लोग बढ़े यहाँ से आगे। यस सर। यस सर। गुड वेरी गुड। नाउ लेट्स से एज पर स्पिन इज कंसर्न यू कैन से अनदर पॉइंट यू कैन राइट हेयर इन स्पिन क्वांटम नंबर ओनली एनी ऑर्बिटल any orbital can accommodate maximum two electrons with this bada tum log ko ye screen board dikhai de raha hai ki nahi dikhai de raha hai? Yes sir dikh raha hai sir. Any orbital can accommodate maximum two electron with you can say opposite spin quantum number एक इलेक्ट्रॉन का स्पिन अगर प्लस हाफ है तो दूसरे इलेक्ट्रॉन का स्पिन क्या हो जाएगा उसमें माइनस हाफ। मैं कुछ बच्चों के साथ स्क्रीन नहीं दिखाई दे रहा है मैं फिर से करने की कोशिश करता हूँ। दिख रहा है सर। दिख रहा है नहीं ये सर प्रश्नव को नहीं दिख रहा है सर। ए प्रश्नव तुम्हें दिखाई दे रहा है कि नहीं? दिख रहा है सर। ए तुमने तो मैसेज लिखा कि नहीं दिखाई दे रहा सर। मैं प्रश्नव नहीं हूँ। प्रश्नव तुम्हें दिखाई दे रहा है? नहीं नहीं दिख रहा है उस बच्चे को। जैनी शाह बेटा तुम्हें दिखाई दे रहा है अभी? नहीं। यस सर दिख रहा है। अच्छा तुमने एक मैसेज लिखा था मुझे पहले है ना? हाँ वो हो गया ठीक हो गया अभी। ठीक हो गया ओके ठीक है सर। और बच्चों का भी ठीक हो जाएगा। सो एनी ऑर्बिटल कैन अकोमोडेट मैक्सिमम टू इलेक्ट्रॉन विद अपोजिट स्पिन क्वांटम नंबर। नेक्स्ट थिंग यू कैन नोट डाउन लेट्स से फर्स्ट थ्री क्वांटम नंबर्स n कॉमा l एंड कॉमा m क्या क्या नाम था इनका? प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, एंगुलर क्वांटम नंबर एंड मैग्नेटिक क्वांटम नंबर। सो फर्स्ट थ्री क्वांटम नंबर्स n l एंड m आर you can say derived from it is Schrodinger wave equation. First three quantum number n l and m are derived from Schrodinger wave equation जो नेक्स्ट क्लास से हम लोग पढ़ेंगे भी। सो फर्स्ट थ्री क्वांटम नंबर n l एंड m आर डिराइव्ड फ्रॉम Schrodinger वेव इक्वेशन। ओ ओ के ऊपर जो दो पॉइंट्स लगे हो तो क्या बोलते हैं उसको फ्रेंच में? फ्रेंच है जर्मन है? जर्मन है। क्या बोलते हैं इसको? ओ के ऊपर दो पॉइंट्स का क्या मीनिंग होता है? किसी को पता है? नहीं सर वो सब प्रोनाउंसिएशन। अच्छा देखो लगता है जेनी ने लिखा है उमलोट। अरे मुझे सेंट में होगा। ठीक है ओके प्रोनाउंसिएशन। ठीक है सो इट्स ड्राइव्ड फ्रॉम श्रोडिंगर वेव इक्वेशन बट you can say spin hai na but you can say spin quantum number is
derived from magnetic property of electron. मैग्नेटिक प्रॉपर्टी ऑफ इलेक्ट्रॉन, और तुम लोग चाहो तो लिख लो, देखने की कोशिश भी करना, बट शायद 12th लेवल पे समझ में आएगा नहीं तुम लोगों को, फिर भी ट्राई करना. स्टर्न गैरेलच एक्सपेरिमेंट, स्पिन क्वांटम नंबर इज डिराइव्ड फ्रॉम मैग्नेटिक प्रॉपर्टी ऑफ इलेक्ट्रॉन. And this experiment is Stern-Gerlach experiment. So after Stern-Gerlach experiment only, we have concept of spin quantum number. YouTube पे कुछ animated video देखने की कोशिश करना, शायद आसान हो जाए ना. Sir, equation के आगे का लिखा है? Schrödinger wave equation, but spin quantum number is derived from magnetic property of electron. और तुम लोग चाहो तो YouTube पे जाके ये स्टर्न गैरेलच एक्सपेरिमेंट देख सकते हो, वीडियो है ना. यस सर. यस, अभी 12th लेवल के लिए समझ मतलब मुश्किल है कि पूरा समझ में आएगा, बट एक बेसिक कॉमन आइडिया लग जाएगा. ठीक है, जैसे याद है तुम लोगों ने कुछ वीडियोस पहले भी देखे हैं, देखा था तुम लोगों ने डॉक्टर क्वांटम. यस सर. हां यस सर, आपने भेजा था. अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल से रिलेटेड है ना. हाँ. ये भी देखना, इससे थोड़ा बहुत आइडिया लगेगा, बट नॉट एग्जैक्टली. नंबर इसके आगे क्या लिखा है? इसके आगे बेटा नंबर इज डिराइव्ड फ्रॉम मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज ऑफ इलेक्ट्रॉन. अच्छा, ये लिखा है तुम लोगों ने अभी? यस सर. यस सर. ठीक है, मेरे लिए एक दो क्वेश्चंस करना, फिर मैं क्वेश्चन शीट भेजूंगा अभी तुम लोगों को सॉल्व करने के लिए, है ना. यस हितांश. बेटा हितांश, ये अभी लाइन समझ में आएगा भी नहीं, क्योंकि श्रोडिंगर वेव इक्वेशन अभी नहीं पढ़ा है हम लोगों ने, बट एक टर्म है श्रोडिंगर वेव इक्वेशन, अभी हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे भी उसको. और स्टर्न गैरेलच एक्सपेरिमेंट तू चाहो तो यूट्यूब पे एक बार जाके देखना, है ना. बट मैं सिर्फ ये लाइन को समझाने का मीनिंग ये था कि जो फर्स्ट 3 क्वांटम नंबर है एन एल एंड एम, वो तो श्रोडिंगर वेव इक्वेशन से आया है, बट स्पिन क्वांटम नंबर श्रोडिंगर वेव इक्वेशन से नहीं आया है, है ना. ओके सर. गुड, ये श्रोडिंगर वेव इक्वेशन नेक्स्ट या उससे नेक्स्ट लेक्चर में आ जाएगा, पढ़ेंगे हम लोग, है ना. So let's say first question based on this is, you can say what is the maximum number of electrons accommodated. What is the maximum number of electrons accommodated by following? Let's say its A part is, you can say, fourth main shell. Its B part is, let's say, 4D subshell. Its C part is a 3P orbital. E part is the main shell in which the main shell in which, let's say, G subshell, in which G subshell, let's say, जिसके लिए एल का वैल्यू 4 है, occurs first time. So
So you have to find out maximum number of electrons accommodated by following fourth main shell या 4d subshell या 3p orbital या वो main shell in which g subshell जिसके लिए l का value 4 है, this g subshell occurs first time. मुझे सबका आंसर आया. अच्छा मैं इसको डी लिख लेता हूं, मैंने ई गलत लिखा. ए बी सी डी, यस मैं भूल गया हूं. सो ए बी सी डी. ए का आंसर क्या होना चाहिए बच्चा? फोर्थ मेन शेल कंसिस्ट हाउ मेनी मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. इसके लिए आंसर आ जाना चाहिए था 2 टाइम्स ऑफ एन का स्क्वायर. 36. सो मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स अकोमोडेटेड बाय फोर्थ मेन शेल इज 32. यस. बी ऑप्शन का आंसर 10 एज 4d सबशेल कंसिस्ट 5 ऑर्बिटल्स है ना. सो 5 ऑर्बिटल्स एंड एवरी ऑर्बिटल अकोमोडेट 2 इलेक्ट्रॉन, सो इट इज 10. यस. अ 3d ऑर्बिटल सी ऑप्शन का आंसर 3p का 6 होगा. बेटा ध्यान से देखो, 2 यहां मैंने लिखा है, कोई भी एक 3p ऑर्बिटल है ना. बेटा आ 3p ऑर्बिटल एक ऑर्बिटल है वो, है ना. तो कोई भी एक ऑर्बिटल कैन अकोमोडेट ओनली 2 इलेक्ट्रॉन. बट अगर कुछ ऐसा लिखा होता अ सेट ऑफ 3p ऑर्बिटल्स तो आंसर 6 होगा. जी वो पॉइंट समझ में आ रहा है? कोई भी एक ऑर्बिटल में तो चाहे वो 3p का हो, चाहे वो ऑर्बिटल 4d का हो, चाहे वो 5p का हो, एनीथिंग, है ना. कोई भी एक ऑर्बिटल में तो वी हैव ओनली 2 इलेक्ट्रॉन. अच्छा डी का आंसर क्या होगा? 50. Yes. तो जी सबशेल सबसे पहले कौन से मेन शेल में आएगा? एन इक्वल टू 5 में, है ना. Yes. तो यहाँ सबसे पहले 5g 5 में आएगा, उसके बाद ऑब्वियसली 6g भी पॉसिबल है, 7g भी पॉसिबल है, एंड सो ऑन. 4g पॉसिबल नहीं है, है ना. Yes. Yes. 5G है, 6G है, 7G है, obviously 8G भी है, 4G possible नहीं है. तो G सबसे पहले 5 में आया है. 5 means number of electron will be nothing but 2 times of 5 का square and it should be equal to let's say 50. So B part नहीं समझा. कौन सा बेटा? बॉम्बे B. Yes sir. कुछ याद है बेटा, कोई भी डी सबशेल में, है ना, कोई भी डी सबशेल में वी कैन हैव 5 ऑर्बिटल्स कोरेस्पोंड टू एम का वैल्यू एज -2, -1, 0, +1 एंड +2, है ना. कोई भी डी सबशेल में वी हैव 5 ऑर्बिटल्स. Yes, sir. Done.
सर तो फिर उसे 2 से क्यों मल्टीप्लाई किया? बेटा ये क्वेश्चन और उसका सॉल्यूशन समझ में आ रहा है तुम लोगों को? यस सर, अभी समझा। नो सर। हाँ, कौन सा पार्ट नहीं समझा तुमने? सभी पार्ट। मतलब कोई भी डी, डी सबशेल मींस, यहाँ देखो एल, एल का वैल्यू 2 होता है डी के लिए। डी के लिए अगर एल का वैल्यू 2 था तो मैग्नेटिक क्वांटम नंबर के 5 डिफरेंट वैल्यूज पॉसिबल हैं, -2 से लेके +2 तक। यही तुम लोग कर रहे थे, किसी भी एस में 1 ऑर्बिटल है, किसी भी पी सबशेल में 3 ऑर्बिटल्स हैं, डी सबशेल में 5 ऑर्बिटल्स हैं, एफ सबशेल में 7 ऑर्बिटल्स हैं, है ना? 2L plus 1 होता था नंबर ऑफ ऑर्बिटल। अब तो आ गया होगा समझ में भाई? यस सर, समझा। ओके, एक और क्वेश्चन लिख डालो यार इसके बेस पे तुम लोग। लेट्स से नेक्स्ट क्वेश्चन इज फाइंड आउट द मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन present in an atom which satisfy following set of quantum number kya kya given hai? N plus L ka value 5 हो सकता है सपोज, m का वैल्यू +-1 हो सकता है, एंड s का वैल्यू कैन बी सपोज +½ ms का वैल्यू टेक्निकली, है ना? और ये मैं ml भी लिख सकता हूं इसको, है ना, m को। तो सपोज ये कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए किसी एटम में इलेक्ट्रॉन्स के लिए, तो इन कंडीशंस को सेटिस्फाई करते समय मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट हो सकते हैं इनसाइड द एटम? सेकेंड पे है क्या बच्चे? वो सेकेंड एल, सॉरी एम, एम एल बेटा, एम एल मैग्नेटिक क्वांटम नंबर होता है ना, एम एल। एम एल का वैल्यू कैन बी +1 और -1, है ना? ये थोड़ा सा ख्याल रखना, शायद आंसर 10 से या 10 से कम है ना? 8 आंसर 10 या 10 से कम है, जो कि एक दो बच्चों ने मुझे काफी बड़े बड़े नंबर बताए हैं। आठ मतलब हो सकता है यार 10 या 10 से कम है ना सर? 4 4 अभी देखते हैं, ऑर्बिटल पता करना है। हाँ, हम लोग को नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पता करना है, शायद ऑर्बिटल ही हो जाएगा वो। हाँ तो 8 8 है आंसर? 8 आ रहा है सर। हाँ, आईटी आएंगे सर। 8 4 ऑर्बिटल, मे बी 8 हो आंसर, है ना? अच्छा, 8 कैसे हो सकता था एक बार देखो, देख भी सकते हो तुम लोग यहाँ, है ना? या जो भी 8 है या कुछ और है अभी पता चल जाएगा, देखो ना। कैन वी से एल प्लस एल इक्वल टू 5 के लिए मेरे पास कौन कौन से सबशेल्स पॉसिबल हैं? 5s, 4p एंड 3d पॉसिबल है। एन एन प्लस एल इक्वल टू 5 के लिए सर 5s कैसे हो? 5s उसमें 5+0 सर, बट उसमें m +-1 नहीं आएगा ना? बेटा l का वैल्यू तो 0 है ना यहाँ?
कि 5s में n का वैल्यू 5 है और l का वैल्यू 0 है. किसी भी s सबसेल के लिए l का वैल्यू 0 था ना. हाँ सर. यस. सो अब यहां m का वैल्यू क्या क्या था? सिर्फ 0. यहां m का वैल्यू था 0 माइनस वन एंड प्लस वन. अच्छा यहाँ m का वैल्यू क्या था? 0 माइनस टू माइनस वन प्लस वन प्लस टू. यही सब थे m के वैल्यूज वहां. यस सर. अच्छा मुझे बस m के कौन से वैल्यूज लेने हैं? m का वैल्यू मुझे सिर्फ वो लेने हैं जहां प्लस वन माइनस वन हो. मीन्स मैं ये नहीं ले सकता. इसमें से बस कितने ऑर्बिटल्स ले सकता हूँ 4p में से? आउट ऑफ 3 ऑर्बिटल्स ओनली 2 ऑर्बिटल. ये दोनों है ना. अच्छा 3d में से भी मैक्सिमम कितने ऑर्बिटल में ले सकता हूँ? 2. सिर्फ 2. ये दो वाले है ना. यस. तो मैक्सिमम कितने ऑर्बिटल्स में ले सकता हूँ सब मिला के कॉम्बिनेशन? 4. आठ. सॉरी मतलब 4 ऑर्बिटल्स जिसमें टोटल इलेक्ट्रॉन मिला के 8 आते थे. बट वैसे इलेक्ट्रॉन जिनका स्पिन सिर्फ प्लस हाफ है ऐसे इलेक्ट्रॉन तो 4 ही होंगे बस. हाँ 4 ही रहेंगे ऐसे. सो सम मिला के मैक्सिमम, सम मिला के मैक्सिमम 4 ऑर्बिटल्स, सम मिला के मैक्सिमम 4 ऑर्बिटल्स यू कैन फिल इन विच लेट्स से प्लस हाफ माइनस हाफ. वरुण बेटा ध्यान से देखो, n प्लस l का वैल्यू अगर 5 है तो मेरे पास 5s हो सकता था, ये 4p हो सकता था और 3d हो सकता था. इन सब में n प्लस l का वैल्यू 5 है. 2s क्यों नहीं? 2s, 2s में n प्लस l का वैल्यू 2 है. बेटा मुझे n प्लस l का वैल्यू 5 चाहिए है ना. वरुण सो मैक्सिमम मैक्सिमम 4 ऑर्बिटल्स एंड टोटल इलेक्ट्रॉन तो 8 हो जाते बट ओनली ओनली विद प्लस हाफ. ओनली विद प्लस हाफ एज ए मैग्नेटिक क्वांटम नंबर. डू यू थिंक नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स विल बी 4 हेयर एज ए आंसर? यस. तो इसका आंसर हो जाता 4. सर लास्ट वाला पार्ट नहीं समझा कि वो 4 क्यों हुआ. 8 तो मैंने तो पहले ही बोला था. 8 क्यों नहीं? अरे हां हां किसी किसी बच्चे ने आंसर बोला था 4. बिल्कुल बोला था. तो मैंने बोला था. हां इसलिए ना तुम ही हो. हरी हरी प्रिया हरी प्रिया. अरे हरी प्रिया. अच्छा हरी प्रिया ने भी बोला था और मुझे स्निग्धा ने भी बोला था कि 4 आंसर. हाँ सर मैंने चैट में डाला था. मैंने स्पिन नहीं देखा था. स्पिन नहीं देखा था इसलिए 8 बोला. अच्छा ठीक. अच्छा मतलब कोई टेंशन, लड़ाई झगड़ा बिल्कुल नहीं करो. गर्ल्स पावर थोड़ा कंट्रोल. सो एनीवे एमएस एमएस का जो वैल्यू है इट मे बी लेट्स से प्लस हाफ. मैं फिर से एकदम लास्ट में जाकर मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ. सब मिला के मैं 4 ऑर्बिटल्स फिल कर सकता था. सब मिला के 4 ऑर्बिटल्स में फिल कर सकता था. इसमें सम मिला के 8 इलेक्ट्रॉन्स आ सकते थे विद प्लस हाफ माइनस हाफ प्लस हाफ माइनस हाफ. मुझे सिर्फ प्लस हाफ के लिए लेना है तो ओनली 4 इलेक्ट्रॉन. सिंस अदर 4 इलेक्ट्रॉन विल हैव स्पिन क्वांटम नंबर एज माइनस हाफ. मतलब अगर हम लोगों को ऐसा ऑर्बिटल दिया जाएगा तो उसमें लिखे क्या प्लस हाफ माइनस हाफ? हां भाई हर एक ऑर्बिटल में 2 इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं विद स्पिन क्वांटम नंबर एज प्लस हाफ एंड माइनस हाफ. ये लिखा है तुम लोगों आज नोट्स में? हां हां यस सर. अच्छा आज जो बच्चे ओलंपियाड बैच में अटेंड करते हैं या आरएमओ करना चाहते हैं आज उनका पहले ना आरएमओ बैच का एंट्रेंस एग्जाम है. हाँ सर. ठीक है. जो बच्चा उसमें सही क्वेश्चन करके पोस्ट करेगा उसी को सेलेक्ट किया जाएगा. तो सही क्वेश्चन मतलब कितने क्वेश्चन होने वाले हैं यार? देख लेना वहाँ ऑनलाइन
क्वेश्चंस पोस्ट भी किए हैं, है ना? जैसे तुम लोग सर एप्लीकेबल सिर्फ ओलंपियड लोगों के लिए, यार बाकी बच्चे भी कर सकते हैं अगर बाकी बच्चे आरएमओ के लिए इंटरेस्टेड है ना, तो उधर आइदर राहुल को या सौरभ सर को मैसेज करना तुम लोग, ठीक है? ओके तो सब बच्चे कर सकते हैं ना? ऐसा तो कुछ नहीं है ना कि अगर ज्यादा क्वेश्चन गलत हो गए तो ओलंपियाड ग्रुप से बाहर निकाल देंगे? नहीं, ओलंपियाड ग्रुप से बाहर नहीं निकालेंगे, बट आरएमओ प्रोसेसम नहीं कर पाएगा तो, है ना? आरएमओ इज समथिंग डिफरेंट फ्रॉम जेईई या नीट लेवल, है ना? हां सर, वो नॉन रूटीन मैथ्स है, पता है? हां वो नॉन रूटीन मैथ्स, नॉन रूटीन मैथ्स मींस मतलब जो बच्चा उसको थोड़ा सा कंफर्टेबल है वही कर सकता है। हां सर, इधर मैं तो मैं ये सोच रहा टाइमिंग टाइमिंग स्लॉट क्या है, मतलब टाइमिंग स्लॉट क्या है उसका? देखो कुछ है 6:30 to 8:30 है, ये बीच में कभी भी जाके दे सकते हैं। नहीं नले पूरे 2 घंटे नहीं, उसमें ड्यूरेशन है। हलवा है क्या? कभी भी जाके दे नहीं पता ना। ठीक है भाई, मैं रिकॉर्डिंग बंद